बस तो खुरपी कहाँ रखी हुई है? खुरपी अंदर है कमरे में, क्या करना है? वो कल मासी आएगी ना, उसमें खुरचा के वो सही कर साफ कराऊंगी। हाँ ये रख दे। हाँ सही में ला के इधर ही रख दूंगी फिर। रियाज दोबारा आ गया ना? हैं? रियाज जमींदार। पता नहीं काम पे आया हाँ आ है। गया। आ गया। हाँ, 2 दिन से आ रहे। ये अपनी वाली पट्टी। हाँ